और इसीलिए एरोप्लेन में पैराशूट नहीं होता। क्योंकि अगर तुम्हें नहीं पता हो तो मैं बता दूं कि कमर्शियल एरोप्लेन में पैसेंजर्स के लिए पैराशूट नहीं होते। पर क्यों? क्योंकि पैराशूट अगर नहीं है तो पैसेंजर्स ज्यादा सेफ हैं। बताता हूं कैसे। देखो, पहला कारण तो ये कि स्काई डाइविंग वाले एरोप्लेन 10-12 हजार फीट की ऊंचाई पे उड़ते हैं, पर ये कमर्शियल प्लेन 35-40 हजार फीट की ऊंचाई पे उड़ते हैं। तो अगर तुम वहाँ से पैराशूट लेके कूद भी गए तो इतना ज्यादा प्रेशर और इतनी कम ऑक्सीजन होने की वजह से तुम पहले ही मर जाओगे। और दूसरा कारण ये कि तुम खुद सोचो, इमरजेंसी के वक्त 300-400 लोग एरोप्लेन के अंदर इधर उधर भाग रहे हैं पैराशूट लेने के लिए और कूदने के लिए, तो पहले और बाद में कौन कूदेगा? इल्ला दुल्ला करने के चक्कर में ही प्लेन क्रैश हो जाएगा। तीसरा कारण ये कि ज्यादातर प्लेन क्रैश वैसे भी टेक ऑफ और लैंडिंग के वक्त होते हैं, तो पैराशूट खोलने का कोई मतलब ही नहीं है। खोल लो पैराशूट।